अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, क्या हाल है आप सब लोगों का। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। बर्ड्स ऑल अबाउट में आप सबको खुशामदीद। तो जी ये मेरे पास कुछ पेयर्स हैं जो कि मैंने रोके हैं अपने नेक्स्ट सीज़न के लिए, नेक्स्ट पेयर के लिए। सोचा कि आप भाइयों के साथ इसकी वीडियो बना के शेयर करूँ। तो हम आपको दिखाते हैं वन बाय वन कौन कौन से पेयर मैंने लगाए हैं और क्या इसकी हिस्ट्री है और वो किस किस स्प्लिट बर्ड्स हैं। तो वीडियो एंड तक देखिएगा, आप सब लोगों को बहुत मज़ा आएगा। ये हमारे पास पेयर नंबर 1 है। इसमें जो सामने स्टिक के ऊपर बैठा हुआ है ये पार्ब्लू स्प्लिट इनो का मेल है और उसके साथ हमने अल्बिनो रेड आई की फीमेल लगाई है। ये बर्ड बेसिकली जिसमें से निकला हुआ है उसके पेरेंट्स की हिस्ट्री ये है कि वो क्रीमिनो प्लस अल्बिनो रेड आई में से निकला हुआ है। तो इसके जो सिबलिंग्स थे वो डेक्टिनो, क्रीमिनो और पेस्टल, और एक बच्चा उसमें से ये निकला था। तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही अच्छा पेयर है और ये बॉन्डेड पेयर हो चुका है। इंशाल्लाह उम्मीद है अल्लाह की ज़ात से कि आने वाले साल में भरपूर दूध लेंगे और आप आइए के साथ शेयर करें। इसके बाद ये हमारे पास एक और दूसरा पेयर है। इसमें वायलेट पार्ब्लू स्प्लिट इनो का मेल है और वायलेट पार्ब्लू स्प्लिट इनो की फीमेल है और अल्बिनो रेड आई का ये मेल है। ये भी बहुत ही ज़बरदस्त पेयर है। इसकी हिस्ट्री ये है कि ये जो बर्ड है ये 100% स्प्लिट इनो है और ये अल्बिनो रेड आई है। इसके बाद एक पेयर हमने ये लगाया है पार्बलो स्प्लिट इनो 50 की जो ये फीमेल है और अल्बिनो रेड आई का ये मेल है। ये सारे पट्टों के पेयर हैं। ये सारे नेक्स्ट ईयर की तैयारी के लिए आप भाइयों की दुआओं से मैंने ये लगाए हैं और इंशाल्लाह उम्मीद है आप सब लोग दुआ करिएगा कि मेरे पास इसकी भरपूर ब्रीड आए। इंशाल्लाह जो भी ब्रीड आएगी आप भाइयों के साथ शेयर करेंगे और बहुत ही ज़बरदस्त क्वालिटी के ये बर्ड साइज़ के अंदर हैं और काफ़ी अच्छे ब्रीडर्स हैं जिन लोगों से मेरे कॉन्टैक्ट हैं, तो ये उनके फार्म से मैंने खरीदे हैं। इसके बाद ये एक और पेयर है। इसमें पार्ब्लू स्प्लिट इनो का मेल है और अल्बिनो रेड आई की फीमेल है। ये भी बहुत ज़बरदस्त मार्केट के अंदर ये पेयर है। इसके बाद ये नेक्स्ट पेयर है। इसमें पार्ब्लू स्प्लिट इनो का मेल है और अल्बिनो रेड आई की फीमेल है। ये भी पेयर बॉन्ड हो चुका है, बहुत ही ज़बरदस्त पेयर है और ये माशाल्लाह सारे पेयर जो हैं इन्होंने बॉन्डेड कर लिए हैं, सारे बॉन्डिंग में आ चुके हैं और अल्हम्दुलिल्लाह उम्मीद है अल्लाह की ज़ात से कि आने वाले साल में हम इससे भरपूर ब्रीड लेंगे।